कैसे हो आप सब? हम अपनी रोड रोलर लेके चलते हैं और अगर कहीं सड़क खराब हुई तो हम उसे रिपेयर कर देंगे। यहाँ तो सड़क सही है, चलिए आगे चलते हैं। ओह नो, यहाँ तो सड़क खराब है, चलिए इसे रिपेयर करते हैं। ओह हेलो, कैसे हो तुम? मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? बाय बाय। चलिए अब हम चलते हैं। यहाँ तो कोई सड़क खराब नहीं दिख रही है। ओह नो, यहाँ तो खराब है, अब हमें इसे रिपेयर करना होगा। ओह हेलो, कैसे हो तुम? मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? बाय बाय। अब हम अपनी क्रेन लेके चलते हैं और अगर हमें कहीं खराब गाड़ी दिखी तो मैं उसे किनारे लगा दूंगी। लगता है मेरी गाड़ी खराब हो गई है, अब क्या करूं? ओह, मेरी गाड़ी सही हो गई है। ओह, यहाँ तो गाड़ी खराब है, इसको ले जाना होगा। आती हूँ दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ तो कोई गाड़ी खराब नहीं दिख रही है। ओह नो, ये तो गाड़ी खराब है, इसे अब हम किनारे लगा देते हैं। चलिए चलते हैं। वाह, यहाँ का नज़ारा बहुत अच्छा है ना दोस्तों? ये भी गाड़ी खराब है, इसको भी किनारे लगाना होगा। अब मैं रोड रोलर लेके आ गई हूँ, ये बहुत ज़्यादा स्मूथ चलती है। यहाँ की रोड तो बहुत अच्छी है। ओह नो, यहाँ तो खराब है, अब हमें इसे रिपेयर करना होगा। ओह हेलो, कैसे हो तुम? मैं ठीक हूँ, बाय बाय। चलिए आगे चलते हैं। ओह नो, यहाँ पर भी सड़क खराब है, रिपेयर करना होगा। कैसे हो तुम सैंडी? मैं बहुत अच्छा हूँ, बाय बाय। सैंडी तो गया, अब हम भी चलते हैं। लेट्स गो। ओह, ये क्या हुआ? रोड रोलर का शायद फ्यूल खत्म हो गया है। ओह, ये क्या हो रहा है? मेरी गाड़ी चलने लगी। ओह नो, यहाँ तो सड़क खराब है, इसे रिपेयर कर देती हूँ। हेलो सैंडी, कैसे हो तुम? मैं बहुत अच्छा हूँ, बाय बाय।